Yes. So today what we are going to do is we are going to start with the concept of profit and loss. But before that, who is going to explain concept of percentage? What do you mean by percentage? Yes, please raise your hand. Who wants to explain the concept of percentage with some example or anything? Percentage, anybody from 8A or 8B? Anything about percentage? Whosoever wants to answer, come close to the mic and tell me. Ma'am, please, aap kisi ko bhi, anybody who can come to the mic and tell the concept of percentage. You have studied about percentage in 7th class also, right? चलिए फटाफट फटाफट परसेंटेज एनीवन एनीवन फ्रॉम 8B और 8A नो वन. सो लेट मी पुट इट इन सम अनदर वे. कॉपी के पेज मत पलटिए, बुक के पेज पलटना नहीं जरूरी. यहाँ थोड़ा सा जोर डालते हैं. इफ आई से योर मार्क्स आर से 70%, व्हाट डज इट मीन? Right, 70% marks you have attained in a subject, say in mathematics. Paper is of say 100 marks, and I say you have got 70% marks. Means what? Haji, what I'm saying is, in maths paper is of 100 marks, and I say you have got 70% marks. Straightforward question. I say you have got 70% marks. So how many marks do you have out of 100? 70. So can I say whenever I talk about percentage, I take my base as 100? Can I say like this? Okay. Now if I say the total marks in, say, you have got five subjects. Total marks 500 and you have attained 80% marks. Total of your marks is 500. There are five subjects and in each subject maximum marks are 100 and your scoring is 80%. Now I want to know how many marks do you have? When there were total 170%, so your marks were 70, right? Now, total marks are 500. You have got 80% marks. How many marks do you have? How are you going to calculate it? Just try to calculate. Take out your pen and copy. Calculate your marks and tell me. Raise your hand and give me the answer. 400. Speak. Yes, speak. 400. 80% of 500, I want to know. Right? So, what will I do? 80 upon 100 into 500. So, 400 marks you have out of 500. Now, if I ask, there are total of 500 marks and you have 450 and another student who has 400 marks, maximum marks, these are the maximum marks. These are the marks obtained. My first question is, out of 500, one has got 450 and out of 400, another student has got 350. Just by looking at this data, can I say both students have performed equally well? Can I give this statement? Because out of total, both are getting 50 less. So can I give a statement, both have performed equally well? Will it be a right statement? Yes, please.
हाँ जी बच्चों, 500 में से 450 आए, 400 में से 350 आए, टोटल में से दोनों ही स्टूडेंट्स ने 50 50 लेस मार्क्स स्कोर किए, तो कैन आई से बोथ हैव परफॉर्म्ड इक्वली वेल? या मैं कह सकती हूँ से इसको मैं फर्स्ट स्टूडेंट कह देती हूँ, इसको सेकंड कह दूँ, तो कैन आई से पहले ने दूसरे से बेटर परफॉर्म किया या दूसरे ने पहले से बेटर परफॉर्म किया? ऐसा कुछ कर सकते हैं? या दोनों ने बराबर परफॉर्म किया? एक जना कोई आंसर करेगा। हाँ जी, दोनों ने बराबर परफॉर्म किया? एच बी, व्हाट यू से, दोनों ने बराबर परफॉर्म किया? नो। सी, एक का मार्क 500 में से कैलकुलेट हो रहा है, दूसरे का 400 में से हो रहा है, सो आई कैन नॉट डू द कंपैरिजन लाइक दिस। मुझे अपना बेस पहले बराबर करना पड़ेगा, ओनली देन आई कैन से हु हैज परफॉर्म बेटर। तो कैसे मैं वो चीज को करती हूँ कि किसने बेटर परफॉर्म किया, उसके लिए हम क्या कॉन्सेप्ट यूज कर रहे हैं? वी यूज द कॉन्सेप्ट ऑफ परसेंटेज, क्योंकि जब हम परसेंटेज की बात करेंगे, तो मैंने कहा अभी जब हम परसेंटेज की बात करते हैं तो हम बेस क्या लेके चलते हैं? 100। तो हम क्या निकाल लेंगे कि 500 में से 450, तो 100 में से कितने? लाइकवाइज 400 में से 350 हैं, तो 100 में से कितने? आई विल कैलकुलेट परसेंटेज ऑफ बोथ एंड देन आई विल से हु हैज परफॉर्म बेटर, फर्स्ट और सेकेंड, और बोथ हैव परफॉर्म्ड इक्वली वेल। तो अब जल्दी से मुझे बता दो, दोनों में से किसका परफॉर्मेंस बेटर है? फटाफट, शाबाश, जल्दी कैलकुलेट एंड टेल मी हु इज परफॉर्मिंग बेटर, स्टूडेंट वन और स्टूडेंट टू। कैलकुलेट परसेंटेज ऑफ बोथ। आउट ऑफ 400, 450 परसेंटेज मीन्स आई हैव टू कैलकुलेट आउट ऑफ 100। सो फॉर फर्स्ट स्टूडेंट व्हाट इज द परसेंटेज? हाँ जी, फर्स्ट स्टूडेंट की परसेंटेज, शाबाश, जल्दी से रेज योर हैंड्स हु हैज कैलकुलेटेड। 90% आउट ऑफ 500 स्टूडेंट इज गेटिंग 450। यूनिटरी मेथड से भी आप समझ के इसको कर सकते हो, इफ यू नो व्हाट इज द मीनिंग ऑफ परसेंटेज। आउट ऑफ 500 450, आउट ऑफ 1 450 बाय 500, बट आई वॉन्ट टू नो आउट ऑफ 100। सो 450 अपॉन 500 इंटू 100, तो हाउ 90% मार्क्स हैं फर्स्ट स्टूडेंट, एंड व्हाट अबाउट द सेकंड स्टूडेंट? एट्टी सेवन पॉइंट फाइव, 350 अपॉन 400 इंटू 100। तो हु हैज परफॉर्म बेटर? फर्स्ट स्टूडेंट। तो ये हमारा जो परसेंटेज का कॉन्सेप्ट है वो क्यों हम यूज कर रहे हैं, क्यों हम इंट्रोड्यूस कर रहे हैं? ताकि हम दो चीजों को जब कंपैरिजन कर रहे हैं तो हम उन्हें एक ही पैरामीटर पर जज कर पाए। अगर टोटल मार्क्स 500 थे या 400 हो या 300 हो और कितने भी आ रहे हैं, और मुझे दो चीजों का कंपैरिजन करना है, तो एक ही मापदंड रख सकते हो, एक ही बेंचमार्क रख सकते हो सबके लिए, तभी आप बता सकते हो कि एक दूसरे से बेटर है या नहीं। तो ये हमारा बेसिक कॉन्सेप्ट है परसेंटेज का। तो आज जो हमारा एक्चुअल टॉपिक है, दैट इज प्रॉफिट एंड लॉस। प्रॉफिट एंड लॉस। प्रॉफिट एंड लॉस एक ऐसा कॉन्सेप्ट है बच्चों, जो आप अपनी डेली लाइफ से बड़े आराम से रिलेट कर सकते हो, ठीक है जी? सपोज एक शॉपकीपर है, उसने कुछ पेन्स के
लाइक होलसेल, आपने सुना होगा कि एक होलसेल मार्केट होती है, एक रिटेल मार्केट, सुना है कभी आपने? होलसेल मींस आप बहुत सारा सामान एक साथ ले आ रहे हो, रिटेल मींस आप कुछ दो चार चीजें, मतलब जैसे आपका शॉपकीपर है, कोई स्टेशनरी शॉप पे जाते हो आप, तो वो क्या करते हैं, वो बहुत सारे पेन्स एक साथ इकट्ठे ले लेंगे, और हमारे जैसे कस्टमर जब उनके पास जाते हैं, कोई दो लेगा, कोई चार लेगा, कोई छह लेगा, तो दैट इज योर रिटेल मार्केट, और जब वो एक साथ इकट्ठे किसी चीज को बाय कर रहे हैं तो दैट इज होलसेल मार्केट। लेट अस सपोज एक शॉपकीपर ने एक होलसेल वाली शॉप से 10 पैकेट पेन्स के लिए, और उसको उनकी कॉस्ट पर पेन सपोज 8 रुपीज पड़ गए, उसको उसका जो कॉस्टिंग आई वो कितनी आई, 8 रुपीज पर पेन। नाउ व्हेन ही इज सेलिंग इट, ही इज सेलिंग इट से एट ₹10 पर पेन, तो उसको इस डील में फायदा होगा या नुकसान होगा? हाँ 8 रुपए का खरीदा, 10 रुपए का बेच दिया, सो जो मार्जिन मिल गया उसको 2 रुपए का, वो उसका प्रॉफिट हो गया। अब अगर वो 10 रुपए की चीज लाए लेकिन उसकी क्वालिटी वो नहीं है जो वो एक्सपेक्ट करके लाया था, उस चीज की कंप्लेंट आनी शुरू हो गई। आपको 2 पेन दिए, आपने जाके एक दिन कंप्लेंट किया कि पेन तो अच्छा ही नहीं चल रहा, बेकार पेन लाए हो आपके। अब उसको अपना जो स्टॉक पड़ा है पेन का वो क्लियर करना है, तो उसने क्या कहा कि चलो ये 10 रुपए का पेन मैं 8 रुपए में बेच देता हूँ। अब इस सिनेरियो में उसको प्रॉफिट होगा या लॉस होगा? हाँ तो यहां पर 3 या 4 टर्म्स की अभी हम सिर्फ बात करेंगे। वन इज कॉस्ट प्राइस, अनदर इज सर, सेलिंग प्राइस, देन प्रॉफिट, एंड देन इसको हम सीपी, इसको एसपी भी बोलते हैं, प्रॉफिट एंड लॉस। जिस प्राइस पर मैंने कोई चीज बाय की, द शॉपकीपर, जिस जो उसको कॉस्ट पड़ी, दैट इज योर कॉस्ट प्राइस। जिस पर वो अपने कस्टमर्स को सेल कर रहा है, दैट इज सेलिंग प्राइस। और हमने क्या देखा अभी कि किसी भी चीज पर मुझे प्रॉफिट कब होता है, जब सेलिंग प्राइस कॉस्ट प्राइस से ज्यादा होता है या कम होता है। इफ सेलिंग प्राइस इज ग्रेटर देन कॉस्ट प्राइस, देन आई गेट द प्रॉफिट, बट इफ सेलिंग प्राइस इज लेस देन द कॉस्ट प्राइस, देन आई हैव अ लॉस। अब अगर मुझे क्या करना है, अब मुझे कितना प्रॉफिट और कितना लॉस हुआ ये निकालना है, तो कैसे निकालूंगी? जैसे हमने कहा 10 रुपए में लाया, 8 रुपए में सेल किया, तो हम कहते हैं 2 रुपीज का प्रॉफिट। सो हाउ आई हैव रीच्ड एट प्रॉफिट, सब्ट्रैक्ट कर दिया हमने सेलिंग प्राइस में से कॉस्ट प्राइस को, सो प्रॉफिट वी गेट बाय सेलिंग प्राइस, बाय डूइंग सेलिंग प्राइस माइनस कॉस्ट प्राइस। एंड लॉस कैसे निकालेंगे? कॉस्ट प्राइस माइनस सेलिंग प्राइस। ये तो बात हो गई कि हमने इन रुपीस अपना कॉस्ट प्राइस, सेलिंग प्राइस, प्रॉफिट एंड लॉस देख लिया। अब अगर मैं आपसे पूछूं परसेंटेज की टर्म्स में, कितने परसेंट प्रॉफिट हुआ या कितने परसेंट लॉस हुआ, तो हम कैसे कैलकुलेट करेंगे? ये प्रॉफिट तो मेरे पास ही आ गया, इसको आई एम डिनोटिंग विद पी, दिस इज माय प्रॉफिट, दिस इज माय लॉस। नाउ आई वांट टू नो प्रॉफिट परसेंटेज एंड लॉस परसेंटेज। अभी अभी हमने थोड़ी देर पहले बात की, परसेंटेज का मतलब मैं कितने में से देखना चाहती हूँ मेरा प्रॉफिट या लॉस, आउट ऑफ 100। लेकिन ये मान लो मेरे पास कॉस्ट प्राइस है किसी चीज का 120 और सेलिंग प्राइस है 140। कॉस्ट प्राइस इज 120, सेलिंग प्राइस इज 140। पहले तो मुझे ये बताओ प्रॉफिट होने वाला है या लॉस होने वाला है मुझे? कितने रुपीस का प्रॉफिट? हाँ जी, कितने रुपीस का प्रॉफिट? सेलिंग प्राइस माइनस कॉस्ट प्राइस, दैट इज 140 माइनस 120, सो प्रॉफिट ऑफ ₹20।
ना आई वॉन्ट टू नो मुझे कितने परसेंट प्रॉफिट हुआ, कैसे कैलकुलेट करूंगी मैं कितने परसेंट प्रॉफिट हुआ। प्रॉफिट अपॉन सीपी इनटू 100, सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट, प्रॉफिट परसेंट और लॉस परसेंट इज कैलकुलेटेड ऑन सीपी। बेस किसको मान के लेना है मैंने, सीपी को। तो अगर मेरा सीपी 120 रुपीज है और मेरा प्रॉफिट 20 रुपीज है, तो परसेंटेज के लिए क्या करूंगी, 20 अपॉन 120 इंटू 100। सो वेन एवर यू हैव टू कैलकुलेट प्रॉफिट परसेंट और लॉस परसेंट, योर बेसिस हैज टू बी सीपी। जैसे हमने पहले किया कि 500 में से 450 मार्क्स हैं, परसेंटेज निकालनी है तो 100 में से निकालनी, ठीक है जी। अब अगर यहां पर मेरा बेसिक क्या लेके चलेंगे, 120 रुपीज पर 20 रुपीज का बेनिफिट है, तो 100 रुपए पर कितना बेनिफिट मुझे होने वाला है, ठीक है जी। इज इट ओके? चलो फिर फटाफट एक क्वेश्चन पहले मुझे बेसिक सा करके बताओगे आप लोगों को, असाइनमेंट मिल गई? डू यू हैव द असाइनमेंट विद यू? ओके, अभी 2 मिनट असाइनमेंट रुक के शुरू करेंगे, उससे पहले मैं एक क्वेश्चन दे रही हूँ, वो मुझे आप बताएंगे, उसके बाद हम असाइनमेंट के क्वेश्चंस करेंगे। एक चीज और यहां पर जो हमें यूज करनी होगी, दैट इज सेलिंग प्राइस इज इक्वल टू कॉस्ट प्राइस प्लस प्रॉफिट, अगर प्रॉफिट हो रहा है तो, और सीपी इज इक्वल टू एसपी माइनस लॉस। सॉरी, सेलिंग प्राइस निकालना है, प्रॉफिट हो रहा है तो क्या करेंगे, एसपी इज इक्वल टू सीपी प्लस प्रॉफिट, और सीपी इज इक्वल टू एसपी। अगर मैं यहां से इन तीनों में से एक चीज दे रखी है, बाकी की कोई दो चीज दे रखी है, तीसरी कैलकुलेट करनी है, तो कैसे करोगे? सपोज एसपी दिया है और सीपी दिया है, प्रॉफिट निकालना है तो एसपी माइनस सीपी, सीपी दिया हो प्रॉफिट दिया हो एसपी निकालना है तो सीपी प्लस प्रॉफिट, एसपी निकालना है सीपी प्लस प्रॉफिट दिया है तो सीपी प्लस प्रॉफिट। तीन चीजें हैं, तीन में से दो दे रखी है, तीसरी आपको निकालनी है। अब अगर मेरे को लॉस होने पर एसपी निकालना है तो क्या होगा, सीपी माइनस लॉस। लिखो जी, क्वेश्चन है आपका, अ शॉपकीपर बायज अ वॉच फॉर रुपीज 2200। A shopkeeper buys a watch for rupees 2200 and sells it for rupees 1980 and sells it for rupees 1980. Calculate his loss or gain percent. Calculate his gain percent or loss percent. Gain हो रहा है तो उसका percentage निकालो, और profit हो loss हो रहा है तो
उसका परसेंटेज निकाल। हाँ जी, सबसे पहले तो ये बताओ गेन हुआ कि लॉस हुआ? शॉपकीपर एक चीज लेकर के आया 2200 रुपीज की और उसने आगे सेल कर दी है 1980 में, तो उसको प्रॉफिट होगा या नुकसान होगा? लॉस होगा। कितने रुपीज का लॉस हो रहा है? 220 रुपीज का लॉस। ये है मेरा सीपी, ये है मेरा एसपी। अब सीपी ज्यादा है एसपी से, तो ऑब्वियसली मुझे लॉस होने वाला है। लॉस कैसे निकालते हैं? सीपी माइनस एसपी, सो 2200 माइनस 1980, सो 220 रुपीज का नुकसान हो गया मुझे। अब मुझे परसेंटेज बतानी है, तो किसको बेस मान के चलना मैंने, सीपी को कि एसपी को? सीपी को बेस मानना है। सो लॉस परसेंटेज 220 अपॉन 2200 इनटू 100, सो कितना नुकसान हो गया मुझे? 10% का लॉस। ऐसे ही अगर गेन होता तो गेन का परसेंटेज हम निकाल देते। ठीक है जी। नाउ कम टू द फर्स्ट क्वेश्चन ऑफ योर असाइनमेंट। बाय सेलिंग एन आर्टिकल फॉर रुपीज 1,12,000, अ गर्ल गेन्स 40%। यू हैव टू फाइंड द कॉस्ट प्राइस। अब मेरे को गेन परसेंटेज दे रखा है और मुझे कहा गया कॉस्ट प्राइस निकालो। दो चीजें दे रखी हैं, अब सेलिंग प्राइस दिया है और प्रॉफिट का परसेंटेज दिया है। कितने रुपीज का प्रॉफिट हुआ वो नहीं दिया, कितने परसेंट का प्रॉफिट हुआ वो दे रखा है, और मुझे क्या निकालना है? कॉस्ट प्राइस। हाँ जी, एसपी इज 1,12,000 रुपीज, देन प्रॉफिट परसेंट और गेन परसेंट इज 40%, सीपी इज टू बी कैलकुलेटेड। एटी थाउजेंड कैसे किए हैं मुझे बताओ। आई एम नॉट बॉदर्ड अबाउट वॉट आंसर यू आर गेटिंग, आई एम बॉदर्ड अबाउट वॉट मैथड हैव यू अडोप्टेड। यू यूजिंग द डायरेक्ट फॉर्मूला और पूरे मैथड से कर रहे हो, बस मुझे ये समझना है कैसे किया। एनी बडी, कोई आ जाओ बेटा माइक के पास। मैम दोनों क्लासेस में से किसी भी एक बच्चे का माइक के पास भेज दीजिए, ही और शी इज गोइंग टू एक्सप्लेन हाउ दे हैव डन इट। 8A में से आ रहे हैं हमारे पास, आ जाओ बच्चे माइक के पास आओ, नाम भी बताओ अपना। मैम माय नेम इज निक्षा चौधरी ओके मैम। सो फॉर्मूला इज 100/100 माइनस प्रॉफिट परसेंटेज मल्टीप्लाई बाय सेलिंग प्राइस। कैन यू टेल मी हाउ यू रीच एट दिस फॉर्मूला और यू आर जस्ट यूजिंग इट? प्लस आएगा, माइनस की जगह प्लस आएगा। चलो वट एवर, सी आई नेवर एवर सजेस्ट गो बाय द फॉर्मूलास। इफ एनीथिंग चेंजेस इन द क्वेश्चन और आप सेम फॉर्मूला पे चलेंगे तो गड़बड़ करेंगे। क्या आप मुझे बेसिक समझा सकते हो? हाउ शुड आई प्रोसीड? क्या मेरे पास एक, अगर एक कोई ऐसा है जिसको फॉर्मूला नहीं याद है, सपोज जैसे अभी आपने फॉर्मूले में गलती कर ली तो सारा क्वेश्चन गलत। बट इफ आई गो बाय द बेसिक्स आई विल नेवर गो रॉन्ग। सो कैन यू टेल मी, कैन एनी बडी एक्सप्लेन मी विदाउट यूजिंग फॉर्मूला हाउ कैन यू डू इट? बिल्कुल बेसिक से शुरुआत करके मैं कैसे क्वेश्चन को कर सकती हूँ?
I don't want to use the formula. आप प्लीज जाइए सीट पे चलिए बेटा. हमने क्या कहा कि जो हमारे पास प्रॉफिट परसेंट या लॉस परसेंट आता है वो किसको बेस मान के लिया जाता है, कॉस्ट प्राइस को या सेलिंग प्राइस को, किसके बेस, कॉस्ट प्राइस को. ठीक है जी. और कॉस्ट प्राइस मुझे यहां दिया नहीं है तो व्हाट विल आई से, लेट सीपी इज रुपीज एक्स. अब मुझे प्रॉफिट हुआ है कितना 40% का, तो ये 40% किसका है, 1,12,000 का या एक्स का. फोर्टी परसेंट पर जब आप परसेंटेज की बात करते हो तो किसी के बेस पे कैलकुलेट करते हो ना, तो ये 40% जो प्रॉफिट है ये 1,12,000 का है या एक्स का है. बच्चों मेरी बात को ध्यान से सुनो और समझो. 40% जो है कॉस्ट प्राइस के ऊपर है या सेलिंग प्राइस के ऊपर है. मैम सेलिंग प्राइस, सेलिंग प्राइस भी होता है प्रॉफिट. बच्चों अगर आप 100 रुपए की चीज लेकर के आए हो और 120 रुपए की बेच रहे हो तो आप बेस क्या मान के चल रहे हो कि 100 रुपए पर 20 रुपए का प्रॉफिट हुआ या 120 रुपए पर 20 रुपए का प्रॉफिट हुआ. ध्यान से मेरी बात को सुनना. आप 100 रुपए की कोई चीज लेकर के आए और आपने उसको 120 रुपीज में सेल कर दिया तो हम ये तो कह रहे हैं कि 20 रुपीज का प्रॉफिट हो रहा है. वो 20 रुपीज का प्रॉफिट 100 रुपीज पर हुआ है या 120 रुपीज पर हुआ है. 100 रुपीज पे हुआ ना. तो जब भी आप प्रॉफिट परसेंट या लॉस परसेंट कैलकुलेट कर रहे हो तो बेसिक किसको मान के चलते हो, किसके रिस्पेक्ट में कैलकुलेट करते हो प्रॉफिट परसेंट या लॉस परसेंट. ये बहुत इंपॉर्टेंट है बच्चों. आगे आप पढ़ेंगे डिस्काउंट. डिस्काउंट हमेशा हमारा कैलकुलेट होगा मार्क्ड प्राइस पर. तो ये डिफरेंसेस आपको समझ में आना आर वेरी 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 इंपॉर्टेंट. कंसेप्चुअली आपको बिल्कुल क्लियर होना चाहिए माइंड में. फॉर्मूला यूज करो बहुत अच्छी बात है. मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन आ रहा है जल्दी से फॉर्मूला लगाओ अपने आंसर बहुत जल्दी से कैलकुलेट कर सकते हो. आई वोंट डिनाई इट. मैं ये नहीं कहूंगी कि फॉर्मूला यूज करना गलत है. फॉर्मूला बिल्कुल यूज करो लेकिन पहले अपना कॉन्सेप्ट क्लियर रखो वो बहुत इंपॉर्टेंट है. ठीक है जी. अब ध्यान से देखते जाना मैं क्या कह रही हूं. ये 40% किसका, एक्स का. सो प्रॉफिट है 40% ऑफ एक्स. कैन आई राइट इट एज 40/100x. दिस इज माई प्रॉफिट. इज इट ओके, डू यू अग्री विद इट और नॉट. नाउ सेलिंग प्राइस जो होता है वो क्या होता है, वो होता है कॉस्ट प्राइस प्लस प्रॉफिट. अब सेलिंग प्राइस मुझे क्या दे रखा है, 1,12,000. कॉस्ट प्राइस आई हैव अज्यूम्ड टू बी एक्स और मेरा प्रॉफिट कितना है 40/100x. यहां से क्या मैं x कैलकुलेट कर पाऊंगी. लीनियर इक्वेशंस आप लोगों ने सॉल्व कर रखी हैं. सबसे पहले मुझे ये बताओ ये x प्लस 40/100x क्या ये कैलकुलेट कर सकते हो, एलसीएम लेके बता सकते हो मुझे क्या होगा. शाबाश, जल्दी से एलसीएम लो और मुझे बताओ कि ये मेरे पास जो ये साइड बन रही है राइट हैंड साइड ये क्या आएगी. ये अभी मैं कैंसिल आउट नहीं कर रही हूँ, आपके फॉर्मूले को यहीं से जस्टिफाई करूंगी. तो ये बताओ मुझे कि आप जब एलसीएम ले रहे हो तो क्या आ रहा है. ये LCM is 100, this will become 100x, this is 40x. So what I am getting, 1,12,000 is equal to 140x/100. So yahan se x nikalne ke liye mujhe kya karna padega, क्रॉस मल्टीप्लाई 1,12,000. ये 100 जो इधर डिनोमिनेटर में था इधर न्यूमिरेटर में गया, जो न्यूमिरेटर में था वो डिनोमिनेटर में आ गया. तो आप यही करते हो एसपी इनटू 100/100 प्लस प्रॉफिट परसेंट. ऐसे ही कैलकुलेट करते हो ना, यही फॉर्मूला लगाते हो. yes. तो आपके पास ये कहां से आया, ये बेस क्लियर होना बहुत इंपॉर्टेंट.
मल्टीपल चॉइस में क्वेश्चन आ रहा है, आप फॉर्मूला लगाओ करो, लेकिन बाय चांस अगर आप फॉर्मूला भूल जाओ तो क्या? अगर आपको ये प्रोसेस मालूम है कि कहाँ कहाँ से शुरुआत करनी है मुझे, विल बी एबल टू गेट इट। मेरी बात समझ में आ रही है बच्चों? अब अगर आप यहां पर इसकी कैलकुलेशन पार्ट करते हैं तो बताओ जी कितना निकाला आपने आंसर? कैलकुलेशन तो हो ही जाएगी, कितना आ रहा है? 80,000 आ रहा है कि नहीं? ठीक है जी। अब हम यहां पर रीजन असर्शन टाइप क्वेश्चंस पर चल रहे हैं। इस साल से 10th और 12th दोनों ही पेपर्स का जो पैटर्न आया है उसमें बोर्ड एग्जाम के अंदर आपको रीजन असर्शन टाइप के क्वेश्चंस आएंगे, तो इट्स बेटर कि हम अभी से थोड़ा थोड़ा सा उनको प्रैक्टिस करना शुरू करें ताकि जब हम 10th में या 12th में जाएं तो हमें उन चीजों को करने में दिक्कत नहीं आए। तो सबसे पहले हम ये समझते हैं इनकी इंस्ट्रक्शंस को, क्या इंस्ट्रक्शंस मुझे दे रखी है और मेरे को कैसे इस केस में कैलकुलेशन कैसे समझना है क्वेश्चन को। पहले इंस्ट्रक्शंस पढ़ते हैं ध्यान से। गिवन बिलो आर टू स्टेटमेंट्स लेबल्ड असर्शन एंड रीजन, सेलेक्ट द करेक्ट आंसर टू दीज क्वेश्चंस फ्रॉम कोड्स ए बी सी एंड डी, और नीचे ये कोड डिफाइन करके दिए हैं। पहला, बोथ ए एंड आर आर ट्रू एंड आर इज द करेक्ट एक्सप्लेनेशन ऑफ ए। सेकेंड ऑप्शन कह रही है बोथ ए एंड आर आर ट्रू बट आर इज नॉट द करेक्ट एक्सप्लेनेशन ऑफ ए। थर्ड सेज ए इज ट्रू बट आर इज फॉल्स एंड फोर्थ सेज ए इज फॉल्स बट आर इज ट्रू। तो ऐसे क्वेश्चंस को अटेम्प्ट करने का तरीका क्या है? सबसे पहले जो असर्शन ए में दे रखा है वो स्टेटमेंट को पढ़ेंगे और हम देखेंगे कि वो ट्रू है कि नहीं है। ऐसे ही जो रीजन में दिया है उसको पढ़ेंगे, देखेंगे वो ट्रू है कि नहीं है। ठीक है जी, दोनों को ट्रू या फॉल्स की कैटेगरी में पहले तो हमने डाल लेना है। फिर उसके बाद हम ऑप्शंस के ऊपर जाएंगे कि कौन सी ऑप्शन हमें सूट कर रही है। तो सबसे पहले क्वेश्चन नंबर 4 पढ़ते हैं, फिर हम इसको देखेंगे करने का तरीका क्या है। विमल परचेज्ड अ वॉच फॉर ₹500, शी सोल्ड इट एट अ लॉस ऑफ 20%, द सेलिंग प्राइस इज ₹400। बताओ जी क्या ये जो बात बोली जा रही है ये सही है या नहीं है? विमला ने एक वॉच ₹500 में खरीदी और 20% के लॉस पे सेल कर दी। आपसे सेलिंग प्राइस पूछा गया, कहा गया कि ₹400 सेलिंग प्राइस है, इज इट ट्रू और फॉल्स? हाँ जी निकालो, जल्दी से निकालो, ट्रू है या फॉल्स है ये? फॉर्मूला यूज करना है, फॉर्मूला यूज कर सकते हो। माय पॉइंट इज ओनली शुड नो द बेसिक्स। हाँ जी, स्टेटमेंट सही आई या नहीं आई? यहां पर अब आपको क्या क्या दिया है, एक आपको सीपी दिया है, सीपी इज गिवन टू बी 500 एंड लॉस इज 20%, आपको कहा गया एसपी निकालो। बताओ जी क्या आ रहा है एसपी? बिल्कुल ठीक है। देखो 20% का लॉस, 20% किसका? सीपी का। कॉस्ट प्राइस का 20% मेरा लॉस है, मतलब मेरा को लॉस कितना हो रहा है? 20% ऑफ 500, दैट इज ₹100 का नुकसान। सीपी था 500, ₹100 का नुकसान हो गया, तो एसपी है 400। तो मेरे पास जो ये ए स्टेटमेंट दी थी, असर्शन दिया था, ये क्या हो गया? ये ट्रू हो गया। अब पढ़ते हैं रीजन। रीजन कह रहा है द अमाउंट दैट द बायर पेज टू बाय द प्रोडक्ट इज कॉल्ड द सेलिंग प्राइस। दोबारा पढ़ो स्टेटमेंट को। द अमाउंट दैट द बायर पेज टू बाय द प्रोडक्ट इज कॉल्ड द सेलिंग प्राइस। ठीक बात है कि गलत बात है ये? फॉल्स है। सोच के देखो, द अमाउंट दैट अ बायर पेज, मान लो आप किसी दुकान पे गए
और आप कुछ खरीद रहे हो, तो आप पहले तो बताओ आप बायर हो कि आप सेलर हो? बायर। और जो आप प्राइस दोगे वो कॉस्ट प्राइस होगा कि वो सेलिंग प्राइस होगा उस आर्टिकल का? कॉस्ट प्राइस। अगर आप एक दुकान पे गए, आपने एक पेन परचेज किया, आपको 12 रुपए देने पड़े, तो वो 12 रुपए उस पेन का सेलिंग प्राइस था कि कॉस्ट प्राइस था? दोबारा स्टेटमेंट पढ़ते हैं हम। स्टेटमेंट क्या कह रही है? द अमाउंट, ध्यान से समझना है हमने स्टेटमेंट को, द अमाउंट दैट द बायर पेज टू बाय द प्रोडक्ट इज कॉल्ड सेलिंग प्राइस। तो ये कैसी स्टेटमेंट हो गई? ट्रू हुई क्या, फॉल्स हुई बच्चों? ट्रू। अब जब मैंने दोनों को assertion और reason दोनों को देख लिया कि दोनों हो रहे हैं true, अब मुझे आंसर मार्क करना है A, B, C या D। तो अब आप एक बार देखो, C और D ऑप्शन तो रूल आउट हो गया, क्योंकि C में क्या आ रहा था, A इज ट्रू बट R इज फॉल्स, और D में आ रहा था A इज फॉल्स बट R इज ट्रू। मेरी तो दोनों ही ट्रू है, मतलब C और D में से तो कोई आंसर बन नहीं सकता मेरा। ये बात समझ में आई है कि मेरा आंसर ना तो सी हो सकता है ना ही डी हो सकता है। डू अंडरस्टैंड, यहां तक बात समझ में आ रही है मेरी बच्चों? अब पहले दो में से कोई आंसर हो सकता है। पहला क्या कह रहा था, ए एंड आर बोथ आर ट्रू, ये बात तो ठीक है, ए और आर दोनों ट्रू हैं, एंड आर इज द करेक्ट एक्सप्लेनेशन ऑफ ए। क्या जो रीजन दिया गया है उससे आपने जो ये assertion की कैलकुलेशन करके पहले पार्ट को ट्रू कहा, क्या वो एक्सप्लेन हो पा रहा है इससे? नहीं हो पा रहा। क्यों? क्यों नहीं हो पा रहा? शाबाश शाबाश, अपने अपना आंसर सोच के मुझे बताओ। आपने कहा कि एक्सप्लेन नहीं हो पा रहा। देखो अब मेरे को यहां से डिसाइड करना है कि मेरा आंसर ए होगा या फिर बी होगा। बी में कह रहा है ए एंड आर आर ट्रू बट आर इज नॉट द करेक्ट एक्सप्लेनेशन ऑफ ए, लेकिन ए में कह रहा है बोथ ए एंड आर आर ट्रू एंड आर इज द करेक्ट एक्सप्लेनेशन ऑफ ए। तो क्या जो मैं रीजन दे रही हूं वो मेरी assertion को explain कर पा रहा है कि नहीं कर पा रहा है? फटाफट से सोचो और मुझे बताओ, जो आपको ठीक लगता है वो आंसर करो, कर पा रहा है कि नहीं कर पा रहा है? जिसको जो समझ में आता है एक्सप्लेन करके बताना है मुझे, सिर्फ हाँ या ना नहीं, कर पा रहा है या नहीं, मुझे रीजन दे के बताना है। शाबाश, जल्दी से बच्चों, जब तक आप अपने आप को एक्सप्रेस नहीं करोगे तब तक बात नहीं बनेगी। और ये ऐसे क्वेश्चंस आपको आने वाले हैं पेपर के अंदर, तो इनको समझना बड़ा इंपॉर्टेंट है हमारे लिए। assertion ट्रू है, रीजन भी ट्रू है। अब मैंने सिर्फ ये बताना है क्या रीजन assertion का करेक्ट एक्सप्लेनेशन है या नहीं। हाँ जी बेटा बोलो, ये भी सेक्शन से मेरे पास कोई बच्चा आया जवाब देने के लिए, बोल बेटा। हेलो मैम, माय सेल्फ राजवीर सिंह। हाँ जी बोलो राजवीर। अकॉर्डिंग टू माय assertion is a sum, is a type of sum where it is telling about the Vimla that is purchased the watch. But in reason, it is explaining the definition of selling price. बिल्कुल। तो यहाँ पर अब हमारे को जो assertion में कहा गया वहां पर हम selling price, loss और cost price की calculation करके बात कर रहे हैं। अब अगर हमारे पास reason में दिया होता formula कि हमारे पास जब लॉस हो रहा है तो सीपी माइनस लॉसेस एसपी, अगर ये रीजन दिया होता फिर हम क्या कहते कि करेक्ट एक्सप्लेनेशन है, और अभी हम क्या कहेंगे कि ये करेक्ट एक्सप्लेनेशन नहीं। समझ में आ गई बात? yes. चलिए मान लो यहां पर मैं रीजन में जो मेरी रीजन वाली स्टेटमेंट है उसमें मैं यहां पे लिख देती कि मेरे पास
एसपी जो है दैट इज सीपी माइनस लॉस, तो फिर मेरा आंसर क्या हो जाता, ए के बी? बी हो जाता, तो अभी क्या है, अभी ए है। बच्चों तुम फिर कंफ्यूज हो रहे हो, इसीलिए मैंने कहा ऐसे क्वेश्चन की हम प्रैक्टिस करेंगे ताकि आपको समझ में आए। देखो ए ट्रू है, आर ट्रू है, ए ऑप्शन में क्या कह रहा है, ए में कह रहा है कि आर इज द करेक्ट एक्सप्लेनेशन ऑफ ए। क्या जो अभी स्टेटमेंट मुझे दे रखी थी, जो क्वेश्चन में दी हुई है, वो तो दो अलग चीजों को बता रहा है, एक सेलिंग प्राइस का डेफिनेशन दे रहा है, दूसरा मेरे को सीपी और लॉस परसेंट देने पर एसपी कैलकुलेट करवा रहा है। तो वो इंडिविजुअली तो दोनों चीजें ठीक हैं, लेकिन एक दूसरे को एक्सप्लेन नहीं कर रही है। तो जो गिवन क्वेश्चन है आपके असाइनमेंट में, उसका आंसर क्या बनेगा, बी बनेगा कि ए बनेगा? उसका आंसर जो क्वेश्चन दे रखा है असाइनमेंट में, उसका आंसर क्या बनेगा, बी। लेकिन अगर मैं अपना रीजन कर दूं एसपी इज इक्वल टू सीपी माइनस लॉस, फिर मेरा आंसर क्या बनेगा, फिर मेरा आंसर हो जाएगा ए। समझ में आया ये कि नहीं? अब फिर फिफ्थ क्वेश्चन जल्दी से पढ़ो और मुझे बताओ क्या आंसर बनाओगे, ए बनाओगे, बी बनाओगे, सी बनाओगे, या तो फिर डी बनाओगे? शाबाश, बहुत इंटेलिजेंट बच्चे हैं, जल्दी जल्दी से क्वेश्चन करेंगे और मुझे आंसर देंगे। शाबाश। फिफ्थ में असर्शन क्या कह रहा है, सपना परचेज्ड अ साइकिल फॉर रुपीज 1000 एंड सोल्ड इट फॉर 1200, देन गेन इज 40%। रॉन्ग है। कितने परसेंट का गेन हुआ है इसमें फिर, अगर 40% नहीं है तो कितने परसेंट का गेन है? मेरे पास सीपी है कितना, 1000, और हाँ जी एक जना बोलो, सब बोलते हो मुझे समझ नहीं आता। 25%, चलो सीपी 1000, एसपी है मेरा 1200, तो मुझे प्रॉफिट हुआ कितना, 200 का। परसेंटेज निकालने के लिए मुझे बेस किसको लेके चलना है, सीपी को, तो मुझे गेन हो रहा है 20% का। अगर 20% का गेन है, यहां 40% दे रखा है, इसका मतलब मेरा असर्शन क्या हुआ, ट्रू हुआ कि फॉल्स हुआ? अब अगर मैं अपने ऑप्शंस को देखती हूं, तो क्या मुझे रीजन को देखने की भी जरूरत है? क्योंकि जब मेरा असर्शन फॉल्स हो रहा है, तो सिर्फ एक ही आंसर बन सकता है, डी वाला, उसके अलावा कोई और आंसर ही नहीं बन सकता मेरे पास। तो मैंने अपना आंसर क्या मार्क कर देना है, लेकिन चलो हम रीजन पढ़ तो लें। मान लो मेरे पास एक ऑप्शन होता, assertion is false, reason is false, एक ही ऑप्शन आ जाए, तो फिर मुझे रीजन भी चेक करना पड़ेगा। बताओ जी, फिर रीजन देखते हैं। परसेंटेज गेन मीन्स टू एक्सप्रेस द प्रॉफिट और द गेन इन द फॉर्म ऑफ परसेंटेजेस, इज इट ट्रू और इज इट फॉल्स? तो मेरे पास डी आंसर हो गया, ए फॉल्स बट आर इज ट्रू। ये बताओ बच्चों, समझ में आ रहा है कि नहीं? चलिए अब जो इसमें बाकी के असर्शन रीजन रह गए हैं, वो आप लोग एक बार खुद से ट्राई करेंगे। मेरे आज का सिर्फ मेरा टारगेट था कि मैं आपको असर्शन रीजन को कैसे अटेम्प्ट करना है वो एक बार बता दूं, ऑप्शंस समझा दूं। हर टॉपिक में हम assertion reason जैसे questions करते रहेंगे, ताकि आप लोगों को एक habit inculcate हो जाए कि हमने ऐसे questions को कैसे attempt करना है। फिर जो एक नई चीज अब
टेंथ और ट्वेल्थ में आई है, दैट इज केस स्टडी प्रॉब्लम्स. ये सिर्फ एज फार एज मैथमेटिक्स इज कंसर्न्ड, केस स्टडी सिर्फ और सिर्फ हमें नाम डिफरेंट करके दे दिया गया है क्वेश्चन की एक स्टेटमेंट. उस स्टेटमेंट से सीधे सीधे क्वेश्चन पूछने के बजाय पार्ट्स बना के क्वेश्चन पूछ लिया गया है और कुछ नहीं किया गया. तो हमने केस स्टडी को देख के डरना नहीं है. एक ऊपर पैसेज दिया जैसे हमें क्वेश्चन दिया होता है, ठीक है, और उसके बेस पे आगे तीन चार पांच क्वेश्चन पूछ लिए गए, उसको क्या कह दिया, केस स्टडी बोल दिया. पढ़ के देखते हैं जरा क्या है ये केस स्टडी. पढ़ो जरा. केस स्टडी सेज द क्लियरेंस सेल वाज गोइंग ऑन, अ शॉपकीपर सोल्ड टू आर्टिकल्स एट रुपीज 25920 ईच. मतलब हर एक को उसने 25920 रुपीज में सेल किया. दे These were sold at a gain of 8% and 4% loss respectively. मतलब एक आर्टिकल पर उसको 8% का गेन हुआ और दूसरे पर 4% का लॉस हुआ है. ठीक है जी, अब आपसे क्वेश्चन पूछ लिए गए. पहला, what is the cost price of the article which is sold at a gain of 8%? निकाल सकते हो? निकाल सकते हो? Yes. ये जो आपको 25920 दिया है, ये एसपी दिया है कि सीपी दिया है? एसपी. मुझे अब क्वेश्चन के अंदर एसपी दिया हुआ है. मेरा एसपी है 25920 रुपीज और मेरे को पहले आर्टिकल पर गेन हुआ, कितने परसेंट का गेन हुआ है? 8% का. और मेरे से पूछा क्या जा रहा है? मेरे से सीपी पूछा जा रहा है. फटाफट निकाल दो जरा. सॉरी हाँ ठीक है, सीपी पूछा गया. एसपी दिया है, सीपी निकालना है. जल्दी से निकालो, फटाफट बताओ कौन सा आंसर बन रहा है. बी क्विक. शाबाश शाबाश, जल्दी जल्दी, गुड. हाँ जी, आया आंसर? बच्चों इतनी देर तो नहीं लगनी चाहिए थी हमें. हाँ जी, 22,000, 24,000, 26,000 या 28,000, विच वन इज द आंसर? 24,000. एनीबडी हु हैज नॉट गॉट द आंसर एज 24,000 प्लीज रेज योर हैंड्स. 8A 8B, दोनों में से कोई ऐसा बच्चा जिसका आंसर नहीं आया है तो बता दो मुझे. सबका आ गया? चलिए फिर अगला क्वेश्चन पढ़ा किसी ने. व्हाट इज द कॉस्ट प्राइस ऑफ द आर्टिकल सोल्ड एट 4% लॉस? अब जो आर्टिकल मैंने लॉस पे सेल किया, 4% के लॉस पे, उसका भी सीपी निकालना है. निकाल दो फटाफट से. अगेन, सेलिंग प्राइस मेरा है 25,920. Now, instead of gain, I am having a loss of 4%. और अब मेरे से सीपी पूछा गया है.
हाँ जी बच्चों निकालो जी क्या आएगा। चलिए चलिए वेरी गुड जल्दी से। फॉर्मूला लगा के करेंगे 100 इंटू एसपी अपॉन 100 माइनस लॉस परसेंट तो अपॉन 96। हाँ जी हो गई कैलकुलेशन जल्दी से बताओ हो गई कैलकुलेशन कि नहीं। 27,000 आ रहा है मेरा आंसर इसमें। 27,000 पहले वाले का सीपी था 24,000 दूसरे वाले का सीपी आया 27,000। अब अगला क्वेश्चन पढ़ते हैं ध्यान से बताना क्या करोगे इसमें। टोटल गेन और टोटल लॉस इन द ट्रांजैक्शन क्या करना पड़ेगा। टोटल गेन एंड टोटल लॉस आपने दो चीजें खरीदी दो ही बेची आपसे पूरी ट्रांजैक्शन में पूछा गया कि आपको नुकसान हुआ या फायदा हुआ। देखो जी ऐसे में क्या करना है पहले मैं टोटल सीपी निकाल दूं। टोटल सीपी कितना आएगा एक का सीपी आया है 27,000 और दूसरे का कितना आया था 24,000। सो टोटल सीपी कितना हो गया 51,000 और टोटल एसपी कितना होगा। व्हाट इज टोटल एसपी 25,920 प्लस 25,920 क्योंकि दो जो आर्टिकल मैंने सेल किए दोनों का सेलिंग प्राइस सेम है कितना 25,920 रुपीज। तो कितना आ जाएगा 51,840 रुपीज। तो अब पूरी डील में मुझे प्रॉफिट हुआ या लॉस हुआ। मेरा टोटल सेलिंग प्राइस ज्यादा है एज कंपेयर्ड टू टोटल कॉस्ट प्राइस ऑल्दो मुझे एक आर्टिकल पे लॉस हो रहा था एक पे गेन हो रहा था लेकिन जब मैंने टोटालिटी में देखा अपनी डील को तो मुझे फायदा ही हो रहा है। कितने रुपए का फायदा हो रहा है एसपी और सीपी इसमें से जब मैंने माइनस किया तो मुझे मिला 840 विच इज माय गेन और प्रॉफिट व्हाटएवर यू वांट टू से। अगले क्वेश्चन में क्या पूछा गया टोटल गेन और लॉस परसेंट इन द ट्रांजैक्शन। अगर मैं इसे रुपीज में पूछा जाए तो 840 रुपए का प्रॉफिट मुझे हो चुका है। अब मुझे बतानी है परसेंटेज क्या करोगे। परसेंटेज गेन मुझे फाइंड आउट करना है। परसेंटेज गेन के लिए हम क्या करते हैं गेन अपॉन सीपी इंटू 100। अब बच्चों सोच समझ के आंसर करना मैं सीपी में क्या लिखूं। एग्जैक्टली अब ये गलती नहीं करना कि हम 27,000 या 24,000 कुछ कर ले। नो मैं टोटल डील की बात कर रही हूं तो मुझे सीपी भी क्या लेना पड़ेगा मुझे टोटल डील का सीपी लेना पड़ेगा विच इज 51,000। ठीक है जी और जब आप इसे कैलकुलेट करेंगे तो आपका सी आंसर बनेगा 1.647% ऑफ गेन। ठीक है तो अगर केस स्टडी क्वेश्चन में कुछ नहीं है ये क्वेश्चन आपसे अदरवाइज भी पूछा जा सकता था। अब मैंने कुछ डाटा देखे उसी एक डाटा के ऊपर चार पांच क्वेश्चन बना दिए तो उसको क्या कह दिया उसको केस स्टडी कह दिया।
बस ठीक है जी। तो केस स्टडी का नाम सुन करके हमने घबरा नहीं जाना है। तो आज हमने दो नई चीजें देखी, दो नई तरह के क्वेश्चंस देखे, असर्शन रीजन और दूसरा केस स्टडी। क्या दोनों के बारे में कुछ थोड़ी बहुत बात समझ में आ गई है बच्चों? चलिए ठीक है बच्चों, तो अगली क्लासेस में भी हम इसी तरह के टाइप ऑफ क्वेश्चन, देखो कॉन्सेप्ट तो आप क्लास में कर ही रहे हो, आप लोगों को आता ही है, ठीक है, उसमें तो कोई दिक्कत है ही नहीं है, आपको टीचर्स बहुत अच्छे से पढ़ा रहे हैं, आप बहुत अच्छे से पढ़ रहे हो, तो कॉन्सेप्ट तो आपको आते ही है। हम सिर्फ डिफरेंट टाइप ऑफ क्वेश्चंस को देखेंगे कि हमने कैसे कैसे डील करना है। अभी इसमें एक मैथमेटिक्स का क्वेश्चन रह गया है, तो मेक श्योर कि अगली बार आप ये अपने असाइनमेंट लेकर के आएंगे साथ में। ये थर्ड टाइप ऑफ क्वेश्चन मैथमेट्रिक्स वाले जो हैं, इनको भी हम देखेंगे कि हमने कैसे करना रहता है। समझ में आ गई मेरी बात बच्चों? चलिए ठीक है बच्चों, थैंक यू। हाँ मैं बताती हूँ। हाँ बेटा एक चीज और है ना, कि ये सब एक हमारे ना, ये सब नोट कर लो कि हमारा YouTube पे एक चैनल है के एडुकॉन ई लर्निंग, ये वाला बेटा चैनल है। सब बातें नहीं बच्चे, एवरीबडी नोट डाउन दिस चैनल, ये YouTube पे चैनल है और इस पर आज का जो लेक्चर है वो अपलोडेड होगा बेटा। इज इट ओके? ठीक है, तो आपने जो डाउट है कुछ है दोबारा से विजिट कर लो, ठीक। और मैम थोड़ा सा इनसे फीडबैक लेना कि आज की चीज समझ में आई बच्चों को, नहीं समझ में आई, और आप मेरे से कम्युनिकेट, चाहे ग्रुप पे चाहे मेरे नाम पे कम्युनिकेट जरूर करो हमें, ठीक है जी? ठीक है बच्चों, ये टू वे कम्युनिकेशन है, आपने भी बोलना है हमने भी बोलना है। मजा आया क्लास में कि नहीं? यस और नो? किस किस को मजा आया जरा हाथ खड़ा करो। चलिए ठीक है, तो हमारा मोटो क्या है, एक तो हमने मैथ्स का फोबिया दूर करना है हैंड्स डाउन, और दूसरा हमने इंजॉय करना है क्लास को। इज इट ओके? ठीक है बेटा, ओके बाय बाय, आपकी नेक्स्ट क्लास का टाइम भी होगा। ओके बेटा बाय, थैंक यू टीचर्स।